आप प्लान कर रहे हैं ना वॉशिंग मशीन का और फ्रिज का, आ जाए ना अफनान गुजार कम्युनिकेशन गोल पे और 50 रुपए EMI में वॉशिंग मशीन बेहतरीन घर लेके जाए। ठंडा मौसम है, ठंडा पानी से बहुत मुश्किल हो जाता है, तकलीफ होती है ठंडा पानी से धोने में। तो आ जाए ना अफनान गुजार कम्युनिकेशन गोल में 10.5 किलो की वॉशिंग मशीन, थोड़ा नजदीक लाएं। बहुत ही जबरदस्त 5 स्टार रेटिंग और 5 साल की वारंटी, जबरदस्त वॉशिंग मशीन। और 50 रुपए और 100 रुपए EMI होगी पर डे। तो ले जाए ना वॉशिंग मशीन बेहतरीन ऑफर में घर। सब वॉशिंग मशीन सब साइज यहाँ पे मिलेंगे आपको इजी EMI में। बहुत बहुत शुक्रिया, वीडियो को शेयर करें, थैंक यू।